फ्रेंड्स, मेरे YouTube गार्डनिंग चैनल पे आपका स्वागत है। ये वीडियो स्टार्ट करते हैं मेरे गार्डन के कुछ पिक से। सभी पौधे मेरे बारिश की वजह से हरे भरे और फूलों से भर गए हैं। सभी जगह ग्रीन कलर छा गया है। इस बारिश के सीजन में अगर अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाते हैं तो उनकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। तो ये सीज़न है हम ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स नर्सरी से लाए और कटिंग से लगाए। कौन से पौधे इस सीजन में लगाने चाहिए, इस विषय की जानकारी हम इस वीडियो में लेते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट। Rage on that beat, going crazy. Rage on that beat, going crazy.